So hello and welcome everyone to the newspaper analysis at Politicize Academy, wherein we will see important ideas and articles which comes in Hindu and the Indian Express. So the first article which you can see on your screen is highlighting the role of judiciary in making sure that legislative process and the executive actions are in line with the constitution. The writer is pointing out that in present times, the judgment which could have been given by the judiciary were not up to the mark. राइटर ये पॉइंट आउट करते हैं कि बहुत सारे केसेस में, फॉर एग्जांपल द आर्टिकल 370 और द रीसेंट इशू व्हिच हैज कम अप टू द जुडिशरी व्हिच इज रिलेटेड टू सीएए सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, वेयर द गवर्नमेंट हैज लेफ्ट वन ऑफ द कम्युनिटी ऑफ आवर सोसाइटी इन टर्म्स ऑफ गिविंग द सिटीजनशिप, दैट दीज इशूज जुडिशरी हैज टू टेक वेरी प्रॉपरली. बट वी आर गोइंग टू सी द लार्जर पिक्चर, द कंसेप्ट व्हिच हैज बीन डिस्कस्ड इन दिस आर्टिकल व्हिच इज रिलेटेड to the judicial doctrine, right? So we are going to see that why, what is the concept of judicial doctrine, how it has emerged and why it is important for a country like India. We are also going to see some of the cases by the Supreme Court in which the Supreme Court have given certain landmark judgments where the concept of judicial doctrine was emphasized again and again and how it has evolved over the years, right? So let's start today's discussion. All right. The concept which was highlighted in this article, the doctrine of judicial review, is a very important part of our Indian constitution and our judiciary. As I mentioned, that Indian judiciary has an active role in ensuring the validity of constitutional principles. जुडिशरी का ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल है कि जो गवर्नमेंट है, जो लेजिस्लेचर है, वो जो भी लॉ बनाता है, इट शुड बी इन सिंक विद द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल. एट द सेम टाइम द एग्जीक्यूटिव, व्हाटएवर एक्शन द एग्जीक्यूटिव इज टेकिंग, दोज एक्शन शुड ऑल्सो बी इन लाइन विद द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल, राइट? सो इट इंश्योर्स कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल वैलिडिटी, राइट? दिस इज द थिंग विच यू नीड टू अंडरस्टैंड, राइट? सो कहीं ना कहीं अगर हम जुडिशियल रिव्यू की डॉक्ट्रिन की बात करें, It's a fundamental principle of constitutional law. That is, it ensures the constitutional law. When we have seen that there has been emergence of constitution, the modern constitution in the world, we have seen that the doctrine of judicial review emerged. So first it emerged in the country of USA. In 1803, an issue came in front of the US Supreme Court in which they concept the concept of जुडिशियल रिव्यू, राइट? एंड उसके बाद बहुत सारे जजमेंट में इस चीज को एम्फसाइज किया गया. इंडिया में भी बहुत सारे जजमेंट जिनको हम देखने वाले हैं, दैट इज द केशवानंद भारती केस, मिनर्वा मिल्स केस, इन सभी केसेस में सुप्रीम कोर्ट ने जुडिशियल रिव्यू कंसेप्ट को रिइटरेट किया, राइट? सो वी आर गोइंग टू सी ऑल दोस थिंग्स. जस्ट वेट फॉर अ सेकंड. Yes, and आपको पता होगा कि from your examination perspective, it is also important to understand other countries' provision, other countries' political setup, what kind of political setup other countries face. So अगर आपने UK के case के बारे में पढ़ा है, आपको पता होगा कि India में we have borrowed many provisions from the UK. The parliamentary form of government itself is a thing which has been borrowed by UK. So UK में हम देखते हैं there is a concept of parliamentary sovereignty. Right, parliament is the most supreme body, right? Parliamentary sovereignty matlab judiciary cannot question the laws made by parliament, right? Humne ek previous videos mein due process of law ke bare mein baat kiya tha, and procedure established by law ke bare mein baat kiya tha. Unme difference ye tha, procedure established by law mein kya hota hai basically. Only the judiciary check that the law has been made by a legitimate body. मतलब किसी elected government के द्वारा वो law बनाया जाना चाहिए, right? That is procedure start. मतलब procedure correct होना चाहिए. But due process of law जो America में emerge करा, उसमें बोला गया कि no doubt the body is legitimate. The law has been formulated by the correct body. But judiciary can also check the fairness of the law. The law should be just, the law should be fair, and it should adhere to the principles of constitution, right? That is the due process of law which emerged in USA, and also it was followed in India in many of the cases. Humne Menaka Gandhi case ke bare mein baat kiya. So kahin na kahin jo due process of law hai, ye bhi judiciary ke judicial review doctrine ko emphasize karta hai and shows that how much importance it has in protecting the rights of the citizens, right?
अगर हम इंडिया के बारे में बात करें, तो एज आई मेंशन इंडिया में आपको स्ट्रॉन्ग जुडिशियल रिव्यू देखने को मिलेगा. इन अंडर आर्टिकल 13 वी सी द प्रोविजन ऑफ जुडिशियल रिव्यू, दैट इज जुडिशरी कैन टेक कॉग्निसेंस ऑफ द लॉज विच आर बीइंग फॉर्मुलेटेड बाय द पार्लियामेंट इफ दे आर नॉट इन अधेरेंस टू द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल्स दे कैन बी डिक्लेयर्ड नल एंड वॉइड एंड विच हैज बीन सीन इन मेनी ऑफ द थिंग्स. केशवानंद भारती केस में हमने देखा था कि आर्टिकल जो 25th अमेंडमेंट था पार्लियामेंट के द्वारा, जिसमें उन्होंने क्या किया था, ब्रॉट इन एन अमेंडमेंट जिसमें उन्होंने बोला कि अगर हम जो DPSPs हैं, जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं 39B और C में, उनको इंप्लीमेंट कराने के लिए कोई भी लॉ बनाते हैं राइट, सो वो लॉ आर्टिकल 31C में चला जाएगा एंड दैट इज गोइंग टू आउट ऑफ द परव्यू ऑफ जुडिशियल रिव्यू. मतलब जुडिशियल उस पर क्वेश्चन नहीं कर सकती, जिस चीज़ को पार्लियामेंट ने बहुत ही अच्छे कंसेप्ट से बताया एंड a new concept emerged in our constitutional setup, which was the basic structure, jiske bare mein bhi thodi der mein dekhne wale, but this was the thing right. What all aspects are there in the judicial review? So as I mentioned that it held the constitutional supremacy, that is jo constitution banaya gaya hai that is going to be supreme. हमने बहुत सारी कंट्रीज में ऐसा देखा है कि मेनी अ टाइम्स कॉन्स्टिट्यूशन आर बीइंग फ्रेम्ड बट दे आर नॉट एबल टू वर्क प्रॉपरली बिकॉज ऑफ द पॉलिटिकल लीडर्स, बिकॉज ऑफ द सिचुएशंस व्हिच प्रिवेल इन दैट कंट्री. फॉर एग्जांपल पाकिस्तान इज द बेस्ट एग्जांपल फॉर इट. पाकिस्तान हम देखा कि दे हैज बीन अ डेवलपमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन मेनी अ टाइम्स बट वो इतना अच्छे से वर्क नहीं कर पाता. उसका बहुत बड़ा रीजन ये है कि वहाँ पे आर्मी का कहीं ना कहीं हमें डोमिनेंस देखने को मिलता है. सो एंड ऑल्सो जुडिशियल रिव्यू का कहीं ना कहीं जो डॉक्ट्रिन है वो इतना स्ट्रॉन्गली नहीं है एंड हैज जुडिशरी के पास वहाँ पे हमें इतना पावर्स नहीं देखने को मिलता राइट, विच इज अ कंसर्निंग थिंग फॉर अ कंट्री. हम देखते हैं कि अब बिकॉज पाकिस्तान में एक स्टेबल गवर्नमेंट नहीं हो पाता है, उसका कंसिक्वेंस कितना ज्यादा है, द काइंड ऑफ स्टेबिलिटी वी सी, द काइंड ऑफ इम्पोवरिशमेंट ऑफ द पीपल विच वी सी. पाकिस्तान में आज तक किसी भी प्राइम मिनिस्टर ने 5 years कंप्लीट नहीं किए, उससे पहले ही या तो बाय दी जुडिशरी और दी इन्फ्लुएंस ऑफ आर्मी कहीं ना कहीं जो प्राइम मिनिस्टर है वो अपना जो टर्म उसको पूरा नहीं कर पाते, दैट इज अ कंसर्निंग थिंग. अपार्ट फ्रॉम दैट इट ऑल्सो एम्फसाइजेस ऑन दी कोर्ट्स पावर टू इंटरप्रेट दी कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज राइट. अब ये चीज़ है, हमने कॉन्स्टिट्यूशन को बना लिया बट डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर जी ने ये बात भूली थी दैट दिस कॉन्स्टिट्यूशन इज रियली अमेजिंग डॉक्यूमेंट बट दिस अगर इसको यूज करने वाले लोग ऐसे होंगे they're going to be of evil nature then it is going to be of no use, it can be used for doing evil things. That's why the role of judiciary is important because it can interpret the provisions of the constitution and that powers come from the judicial review. And that's why it's also important. At the same time jo doctrine hamare samvidhan mein of checks and balance, matlab जो गवर्नमेंट के 3 ऑर्गन्स हैं, जो हमारे पॉलिटिकल साइड के 3 ऑर्गन्स हैं, दैट इज लेजिस्लेचर, द एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी, वो सभी एक दूसरे की पावर्स पर एक चेक रखेंगे. दे आर गोइंग टू कीप अ चेक सो दैट दे डज नॉट एक्ट आर्बिट्रेरी, कुछ भी ऐसा डिसीजन ना ले जो कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट हो या फिर अपनी पावर को एक्सीड कर रहे हो राइट. इसलिए आप देखेंगे कि जुडिशरी हैज दिस पावर ऑफ जुडिशियल रिव्यू ओवर द एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर हैज द पावर ऑन एग्जीक्यूटिव ऑफ काइंड ऑफ नो कॉन्फिडेंस मोशन जो हम देखने को मिलता है राइट, विच कैन बी ब्रॉट इन बाय द लेजिस्लेचर जो कि गवर्नमेंट को हटा सकता है इफ गवर्नमेंट लूजेस इट्स मेजॉरिटी राइट. दीज आर सर्टेन थिंग, दीज आर सर्टेन प्रोविजंस रिलेटेड टू द चेक्स एंड बैलेंस और उस चीज को भी जुडिशियल रिव्यू कहीं ना कहीं स्ट्रेंथन करता है, इट एम्पावर्स दैट. So this was the thing. Now let's understand how the concept of judicial review has emerged, has evolved in our country. We are going to learn this concept by some of the important judgments or by the Supreme Court which has happened in the past, right? So if we talk about some of the important judgments, so one of the most important judgment which happened during 1971 was Keshavananda Bharti case. Is case mein basically kya hua tha? कि देर वॉज दिस जस्ट बिफोर इट 25 अमेंडमेंट एक्ट वॉज ब्रॉट इन, जिसमें पार्लियामेंट ने ये बोला जो कि मैंने आपको बताया कि टू गिव अफेक्ट टू डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ आर्टिकल 39B एंड 39C विच टॉक्स अबाउट दैट देर शुड बी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ विच शुड हैपन. और इसीलिए केशवानंद भारती जो थे उनके लैंड को केरला गवर्नमेंट ने ले लिया था राइट, और ये मैटर सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा. सो पार्लियामेंट ने क्या किया था, 25 अमेंडमेंट एक्ट लाए और उससे क्या करा कि ये जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं जिसमें 39B और C में जो कि कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ के अगेंस्ट बात करते हैं, उसको अफेक्ट करने के लिए हम जो भी लॉ बनाएंगे
जुडिशरी इसको क्वेश्चन नहीं कर सकते इवन इफ इट वायलेट्स द फंडामेंटल राइट्स. अगर वो फंडामेंटल राइट्स को भी वायलेट करेगा तो भी जुडिशरी इसको क्वेश्चन नहीं करेगी बिकॉज पार्लियामेंट ने इस अमेंडमेंट 31C का को बनाया विच वॉज आउट ऑफ द परव्यू ऑफ आर्टिकल 13 जुडिशियल रिव्यू. पार्लियामेंट ने बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट दिया एंड इट गेव द कंसेप्ट ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर इन द कॉन्स्टिट्यूशन. जब ये केस हुआ था उसके नेक्स्ट दिन जो हिंदू न्यूज़पेपर का यू नो हेडलाइन था उसमें बोला गया द केस दैट सेव द डेमोक्रेसी ऑफ इंडिया दैट वाज द सिग्निफिकेंस ऑफ दिस केस. तो पार्लियामेंट ने क्या किया, पार्लियामेंट ने बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्सेप्ट दिया. बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्सेप्ट क्या है, अभी एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो जुडिशरी ने अपने आप ही बनाया है एंड जुडिशरी हैज दिस पावर टू इवॉल्व दिस कॉन्सेप्ट. इट टॉक्स अबाउट दैट पार्लियामेंट इन एक्सरसाइजिंग देयर पावर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट कैन चेंज एनीथिंग इन द कॉन्स्टिट्यूशन इवन द फंडामेंटल राइट. पार्लियामेंट कुछ भी चेंज कर दे बट इट कैन नॉट चेंज द बेसिक स्ट्रक्चर दैट इज द वेरी सोल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. मतलब जुडिशरी ये डिसाइड करेगी कि कौन कौन सी ऐसी इंपॉर्टेंट चीजें हैं कॉन्स्टिट्यूशन में जो कि चेंज नहीं करा जा सकता. अगर उनको चेंज करते हैं तो द कॉन्स्टिट्यूशन का जो वेरी सोल है जो उसकी आत्मा है वही चेंज हो जाएगी एंड दैट्स द बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्सेप्ट. और बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्सेप्ट में जुडिशरी ने फ्रॉम टाइम टू टाइम इट हैज एडेड सर्टेन थिंग. फॉर एग्जाम्पल फेडरलिज्म इज अ थिंग विच वॉज एडेड इन एस आर बोमाई केस. Right. इसके अलावा the democratic nature of our country, right? The free and fair election is a part of a basic structure. These are certain things which has been added in the basic structure. और इन चीजों को पार्लियामेंट नहीं चेंज कर सकती है while exercising their powers, right? इसके अलावा there have been other judgment which was also happened. जैसे कि हमने बात किया था मेनका गांधी केस के बारे में. इसमें क्या हुआ था, बेसिकली पार्लियामेंट ने बताया, पार्लियामेंट ने इंटरप्रेट करा हमारे लॉ मेकिंग पावर को ऑफ द पार्लियामेंट. बेसिकली जुडिशरी ने ये बात बोला दैट सी अर्लियर बिफोर द मेनका गांधी केस इन 1980s देयर वाज दिस प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ वाज फॉलोड, राइट. जैसे जो कि मैं आपको समझा चुका हूँ पहले ही कि इसमें सिर्फ ये चेक किया जाता है कि क्या जो बॉडी लॉ बना रही है वो लेजिटिमेट है, वो प्रॉपरली बनाई गई है. बट पार्लियामेंट इस केस में ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ पे एम्फेसाइज करा कि जो लॉ बनाया जाएगा वो सिर्फ हम ये नहीं देखेंगे कि किस बॉडी ने उसको बनाया, वेदर द बॉडी इज लेजिटिमेट और नॉट, बट वी आर गोइंग टू चेक इफ द लॉ इज फेयर एंड जस्ट. वो लॉ लोगों के लिए जस्ट है या नहीं, क्या वो कॉन्स्टिट्यूशन प्रिंसिपल्स को अधेयर करता है या नहीं. इफ इट्स नॉट गोइंग टू फॉलो दैट प्रिंसिपल देन वी आर गोइंग टू डिक्लेयर इट नल एंड वॉइड एंड दैट्स व्हाट हैपेंड इन द मेनका गांधी केस, राइट. दिस वॉज वेरी सिग्निफिकेंट जजमेंट विच हैपेंड एंड इट चेंज्ड the interpretation of the constitution. It also set the future course of our constitutional principles because baad ki jo cases hai unme bhi due process of law ka you know ye concept hai isko use kiya gaya. Aur hum sabhi ko pata hai ki supreme court is the कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड. मतलब जो वो जजमेंट देते हैं वो हमेशा हम आगे यूज किया जा सकता है बाद में, राइट. दिस वॉज द थिंग. फिर मिनर्वा मिल्स केस के बारे में बात आता है. इन मिनर्वा मिल्स केस जुडिशियल अगेन एम्फेसाइज द इंपॉर्टेंस ऑफ जुडिशियल रिव्यू और उन्होंने ये बोला कि जुडिशियल रिव्यू तो बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है. मतलब पार्लियामेंट इसको हटा ही नहीं सकते. जैसा कि हमने बोला था कि 25 अमेंडमेंट में पार्लियामेंट ने क्या किया, पार्लियामेंट ब्रॉट इन आर्टिकल 31C जिसमें उन्होंने बोला कि अगर हम कोई भी लॉ इसमें लाते हैं टू गिव इफेक्ट टू द आर्टिकल 39B and C तो जुडिशरी इसको रिव्यू नहीं कर सकती. 42nd अमेंडमेंट में तो पार्लियामेंट ने और भी ज्यादा खतरनाक चीज कर दी. 31C में ऐसे एक प्रोविजन बनाया कि अगर पार्लियामेंट किसी भी डायरेक्टर प्रिंसिपल्स को कोई भी जो यू मस्ट बी अवेयर ऑफ द डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स व्हिच काइंड ऑफ गिव्स द डायरेक्टिव टू द स्टेट, राइट, एंड दे हैव सर्टेन सोशलिस्ट एलिमेंट्स इन देम, राइट. वो समाज के कल्याण की बात करते हैं. सो पार्लियामेंट ने बोला कि 31C में हम मतलब एक ऐसा प्रोविजन बनाया कि अगर हम कोई भी डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स को अफेक्ट में लाने के लिए लॉ बनाएंगे तो जुडिशरी इसको क्वेश्चन नहीं कर सकते. 42nd अमेंडमेंट में ये चीज़ हुआ बट मिनर्वा मिल्स केस में इस चीज़ को नल एंड वॉइड घोषित करा और बोला कि जुडिशियल रिव्यू की जो पावर है वो तो बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है. मतलब पार्लियामेंट उसको कर ही नहीं सकते. और उसके बाद हम देखते हैं कि ऐसा चीज़ हमें नहीं देखने को मिलता है. पार्लियामेंट ने जुडिशियल रिव्यू की पावर को नहीं काम किया. So I hope you understood this thing. These cases are really important from your mains examination. You definitely can use this
केसेस को पता है यूपीएससी में इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं रिलेटेड टू द टॉपिक्स रिलेटेड टू द कॉन्सेप्ट. फॉर एग्जांपल क्वेश्चन पूछा था व्हाट जजमेंट्स हैव बीन गिवन बाय सुप्रीम कोर्ट रिलेटेड टू टू वुमेन राइट वुमेन्स के राइट्स कैसे इवोल्यूशन हुआ लास्ट ईयर 2023 में क्वेश्चन पूछा गया. 2022 में यूपीएससी में पूछा गया कि व्हाट केसेस सुप्रीम कोर्ट हैज गिवन रिलेटेड टू एनवायरमेंट प्रोटेक्शन. सो इस तरीके की चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है. यू कैन डेफिनेटली यूज दिस कॉन्सेप्ट्स इन योर आंसर्स. Alright, with that, let's move forward. And SR Bhowmick case की इसकी बात करते हैं. SR Bhowmick case basically होता है during 1996. और उस समय पे क्या था? The center government was using its power under Article 356, which talks about the president rule. President rule में हम क्या देखते हैं? उसमें basically center government का सिर्फ power है कि stating that the state government is not following the constitutional principles, it is not working as per the constitution, so that government can be abolished. और ये चीजें करके बहुत सारे state government में president rule लगाया गया, जिसकी वजह से Supreme Court ने ये judgment दिया that federalism is an important part of our constitution. Federalism is the part of basic structure और उसको undermine नहीं कर जा सकता. और जो ये center की power है under Article 3, it should be used in very extreme case. और governors को governor, because governor report बनाते हैं इस चीज को लेके, तो governor की power पे भी कुछ ना कुछ limitation Supreme Court ने लगाया था, right? I hope आपको ये चीज समझ में आएगा. And similarly in Shaira Banu case, Supreme Court ने again जो मुस्लिम लॉ है, मुस्लिम रिलीजियस लॉ है, उस चीज को भी क्वेश्चन किया यूजिंग इट्स पावर ऑफ जुडिशियल रिव्यू. और बोला कि जो प्रैक्टिसेस हैं जैसे कि ट्रिपल तलाक is you know against the dignity of women, it is derogatory to the dignity of women, and that's why isko parliament ko abolish karna chahiye. So these are certain cases in which we have seen judiciary using its power of judicial review and to expand the rights of citizen and also to keep a check on the powers of the legislation. So आपको ये चीज समझ में आया होगा. एंड दैट इज वॉट इज बींग हाईलाइटेड इन दिस आर्टिकल. इस आर्टिकल में यही बात बताया गया कि जुडिशियल को अपनी जुडिशियल रिव्यू की पावर को इस्तेमाल करना चाहिए टू सॉल्व द इश्यूज व्हिच आर इमर्जिंग. फॉर एग्जाम्पल CAA के बारे में बात करें, जो कि अभी सुप्रीम कोर्ट के पास जाने वाला है ये, बिकॉज अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ने इसको इम्प्लीमेंट किया एंड सुप्रीम कोर्ट देखते हैं इसको किस तरह से हैंडल करते हैं, वॉट ऑल थिंग्स आर गोइंग टू हैपन. बेसिकली इट्स अ कॉम्प्लेक्स इशू, इट्स अ कॉन्ट्रोवर्शियल इशू. तो जो भी डेवलपमेंट होगा हम उसके बारे में आपको बताएंगे when the judgment is going to come, right? So I hope aapko ye cheez samajh mein aaya hoga. And obviously in UPSC they don't ask the controversial topics, but definitely they can ask the concepts which is important in the newspaper which comes. So this is the thing. I hope aapko ye cheez samajh mein aaya hoga. With that, let's move forward and see the next news. So this news which you can see on the screen is indeed very important, and it is going to give you a kind of philosophical perspective in the democracy, right? The philosophical perspective of the democracy. How? So in 19th century there emerged a very strong leader, a philosopher and a very intellectual person, M.N. Roy, right? He was also one of the freedom fighter. वो कम्युनिस्ट पार्टी से भी काफी ज्यादा जुड़े हुए थे, but later on he diverged from the Marxist philosophy. आप इन वर्ड्स को जब मैं यूज करूँ तो डरिएगा मत. अगर आपने मार्क्सिज्म वगैरह नहीं पढ़ा है, डेफिनेटली जिन लोगों ने PSIR से, उनको ये चीज पता होगा, बट मैं सारा चीज आपको भी समझाने वाला हूँ, ठीक है? तो इन्होंने कंसेप्ट दिया रेडिकल डेमोक्रेसी का, राइट? बिकॉज ही वॉज एनालाइजिंग द डेमोक्रेसी एट द टाइम. ही वॉज एनालाइजिंग द डेमोक्रेसी विच वॉज देयर इन जर्मनी. He was analyzing the democracy which was there in other European countries. Those were veering into the dictatorships. These democracies were democracy, but they were veering into dictatorship. मतलब वहाँ पे democratically elected leaders dictatorship की तरफ जा रहे हैं. That's why he gave the concept of radical democracy, जिसको हम अभी समझने वाले. And we are also going to understand how the liberal thought emerged, how these all these rights which we take for granted, such as right to equality, right to liberty, fraternity, all these things, how these things emerged. And then we see in many countries around the world, अभी के समय पे जो traditional capitalism था, उसमें हमें एक तरीके का change देखने को मिलता है. We see that there are things like workers' right, there are things like ensuring the rights of the laborers. ये सभी चीजें कहाँ से आया, कैसे ये चीजें evolve हुआ, इस सभी debate को हम समझेंगे, which happened after the industrial revolution, right? So let's start with the present article. All right, so एक बहुत अच्छा quote इस article में बताया गया that periods of crisis calls for a radical reorganization, right? मतलब कि अगर हमारे समाज में
ऐसे ऐसा टाइम चाहता है जिसमें क्राइसिस चल रहा है, सो कहीं ना कहीं हमारे समाज में कुछ ना कुछ चेंज लाने की जरूरत है. और ये चीज बहुत रिलेवेंट है अगर आप हिस्ट्री में देखेंगे, वेन एवर देर वॉज अ क्राइसिस इन द सोसाइटी देर वॉज अ नीड ऑफ चेंज. वैन हमें पता है इन द एशियन सोसाइटी वैन वी हैड सीन दैट देर वॉज सर्टिन नेगेटिव एलिमेंट्स विच वर देयर इन द सनातन धर्म और द हिंदुइज्म, वी हैव सीन सर्टिन प्रैक्टिस ऑफ एनिमल सैक्रीफाइस और अदर बैड थिंग्स विच वर देयर. सो बुद्धिज्म इमर्ज विच गेव अ डिफरेंट आइडिया, राइट, और उसको बहुत ज्यादा अट्रैक्शन मिला, लोगों ने उसको फॉलो करना स्टार्ट किया. इन फ्रांस ड्यूरिंग द फ्रेंच रेवोल्यूशन वैन वी हैव सीन देर severe inequality which was there, the economic distress which was happened by the policies or the misgoverned policies by the monarch. So वहाँ पे हम देखते हैं कि French Revolution happened and it gave the concepts of liberty, equality and fraternity. At the present moment also we are seeing that there has been certain problems which are emerging in the world, such as the global conflicts which are emerging, the conflict which is happening in Russia and Ukraine, the conflict which is happening in Israel and Palestine. At the same time, the biggest challenge of climate change which can pose a severe threat on the humanity on many of the countries. There is a threat that many countries can submerge under the ocean. So these problems calls for a radical reorganization of society. There is a very strong need of emphasizing on the democratic principles in order to strengthen the democratic principles in our society. So that's why we are going to understand this concept of radical democracy, how this concept has evolved and how it can be beneficial to solve the present day problem, right? So रेडिकल डेमोक्रेसी का जो कंसेप्ट है इसको समझने के लिए हमें इवोल्यूशन समझना पड़ेगा कि जो लिबरलिज्म का वैल्यू था कैसे स्टार्ट हुआ. सो एंड यू डोंट नीड टू वरी, आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन एवरीथिंग इन अ वेरी सिंपल मैनर, राइट. सो द थिंग इज, आपको पता होगा दैट बिफोर द रेनासा, जो रेनासा हुआ था यूरोप में, राइट, जिसने बात किया दैट यू नो जो ह्यूमन बींग्स हैं दे आर रैशनल बींग्स, ह्यूमन्स आर रैशनल, मतलब उनके पास अपनी समझ है. और किसी डिक्टेटर को ये या फिर किसी मोनार्क को ये जरूरत नहीं है कि उनकी लाइफ में इंटरफेयर करें, राइट. सिटीजन्स कैन टेक देयर ओन डिसीजन, ह्यूमन बींग्स आर रैशनल. और वहाँ से इमर्ज हुआ लिबर्टी का कॉन्सेप्ट कि ह्यूमन बींग्स को फ्री छोड़ देना चाहिए, ह्यूमन बींग्स को फ्री छोड़ दीजिए और उनको जो चीज़ें करना है वो कर सकते हैं, राइट. स्टेट शुड नॉट इंटरफेयर इन द मैटर्स ऑफ द सिटीजन्स. और यहीं से इमर्ज हुआ क्लासिकल लिबरलिज्म का कॉन्सेप्ट, जो कि हमें बहुत सारे थिंकर्स की राइटिंग देते हैं. एडम स्मिथ ने फ्री मार्केट इकोनॉमिक्स के बारे में बोला. एडम स्मिथ टॉक्स अबाउट फ्री मार्केट इकोनॉमिक्स, राइट. इनविजिबल हैंड के बारे में बात करते हैं कि मार्केट का जो इनविजिबल हैंड है वो टेक केयर कर लेगा सप्लाई और डिमांड को. मतलब स्टेट को कोई टैक्सेस लगाने की जरूरत नहीं है, मार्केट को प्ले करने दिए, जो कि आज के समय में हम काफी जगह देखते भी. मेनी ऑफ द कंट्रीज आर फॉलोइंग दिस प्रिंसिपल, मेनी द इंस्टीट्यूशन WTO एंड IMF दे टॉक्ड अबाउट दिस प्रिंसिपल, राइट. बट हम ये देखते हैं क्लासिकल लिबरलिज्म का एक फ्लॉ देखने को मिला कुछ समय के बाद. क्लासिकल लिबरलिज्म के बहुत सारे फायदे हुए, राइट. पहले तो चीज, उसने लोगों को राइट्स दी, राइट. उसने इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन को प्रमोट किया, बिकॉज तब लोगों के पास की फ्रीडम था कि वो कौन क्या बिजनेस करना चाहते हैं, किस तरीके से बिजनेस करना चाहते हैं. बट एक प्रॉब्लम हुआ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का, दैट द एक्सप्लोइटेशन ऑफ वर्कर्स स्टार्टेड, वर्कर्स का एक्सप्लोइटेशन स्टार्ट हुआ. और कहीं ना कहीं कुछ कुछ जगह में, फॉर एग्जांपल इन इंग्लैंड, 15-15 घंटे तक लोग वर्कर्स को काम करना पड़ता था. वर्कर्स को कोई राइट्स नहीं था, नो देयर वाज नो प्रोविजन ऑफ हॉलीडेज. बहुत ही खराब सिचुएशन में दे वर लिविंग इन स्लम्स, दे वर, राइट. दीज वर द सर्टेन चैलेंजेस व्हिच इमर्ज, बहुत ज्यादा एक्सप्लोइटेशन, दे वर, दे हैड नो राइट्स, राइट. सो दिस वाज अ थिंग. फिर आते हैं कुछ मॉडर्न लिबरल्स स्कॉलर्स, जिन्होंने बात करा कि लिबर्टी का कंसेप्ट जो है ना वो क्लासिकल लिबरल ने नेगेटिव सेंस में देखा. मतलब लिबर्टी कुछ ऐसा चीज है जो कि स्टेट को रोकती है कुछ चीजें करने, मतलब स्टेट को इंटरफेयर नहीं करना, दैट इज लिबर्टी. बट उन्होंने बोला दे शुड बी अ पॉजिटिव कंसेप्ट ऑफ लिबर्टी, लिबर्टी हैव अ पॉजिटिव रोल टू प्ले इन सोसाइटी. कैसे? मतलब स्टेट को एक पॉजिटिव रोल प्ले करना है टू एक्सपैंड द लिबर्टी ऑफ द ह्यूमन बींग. और वो कैसे हो सकता है? स्टेट को प्रोविजन बनाने पड़ेंगे सिटीजन के राइट को इंश्योर करने के. क्या क्या प्रोविजन है? स्टेट कैन प्रोवाइड बेटर हेल्थ, बेटर एजुकेशन, स्टेट हैज टू गिव राइट टू द लेबरर्स सो दैट दे कैन ऑल्सो रियलाइज देयर लिबर्टी, राइट. सो ये वाला चीज आने लगा. बट हम देखते हैं, एंड ऑल्सो उसी के समय पर सोशलिस्ट और कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी भी काफी ज्यादा बढ़ता जा रहा था. सोशलिस्ट आइडियोलॉजी ये कहता था कि जो समाज है उसको उसको इंडिविजुअलिस्टिक वैल्यू पे नहीं बढ़ना चाहिए, बट इट शुड थिंक अबाउट अ कॉमन गुड. मतलब जो भी स्टेट के एक्शन होने चाहिए इट शुड बी रिलेटेड फॉर दी कॉमन गुड, मतलब सभी लोगों को उसमें फायदा होना चाहिए. और इसीलिए हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा टैक्सेस लगाना या फिर यू नो स्टेट अपनी अंडर रखती है मीन्स ऑफ प्रोडक्शन को. जो भी चीज़ें प्रोड्यूस किया जा रहा है वो स्टेट के अंडर रहेगा, उससे क्या होगा, जो प्रॉफिट होगा वो स्टेट के हाथ में आएगा एंड देन इट कैन बी यूटिलाइज फॉर द एलिवेशन ऑफ द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ऑफ द सोसाइटी.
दिस वॉज द थिंग विच वॉज हाईलाइटेड इन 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 द सोशलिस्ट आइडियोलॉजी. बट हम इसका अगेन नेगेटिव इम्पैक्ट देखते हैं. बेसिकली हम देखते हैं कि बहुत सारी सोशलिस्ट कंट्री दे कन्वर्टेड इनटू डिक्टेटरशिप. फॉर एग्जांपल द कम्युनिस्ट यूएसएसआर, स्टालिन के उसमें वी हैव सीन द डिक्टेटोरियल एलिमेंट्स इन व्हाट काइंड ऑफ एक्सप्लोइटेशन हैपेंड टू दी कंट्रीज विच वर द पार्ट ऑफ द यूएसएसआर. बहुत सारी जगह पे देयर वाज दिस मैसेकर आल्सो हैपेंड जस्ट टू अवॉइड द प्रोटेस्ट विच वाज देयर. सो ये भी प्रॉब्लमेटिक चीज लगा. आइडियोलॉजीज लाइक फासिज्म इमर्ज्ड, जिसमें हम देखते हैं कि डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट लोगों को मैनिपुलेट करके दे बिकम लाइक एन अथॉरिटेरियन रिजीम. जैसे कि हमने हिटलर की रिजीम में देखा, एंड ऑल्सो दी मुसोलिनीज इटली, राइट. सो अथॉरिटेरियन एलिमेंट हमें देखने को मिला. उस समय पर फिर आइडियोलॉजी आता है रेडिकल डेमोक्रेसी का. We talked about that democracy is not just about procedure. Democracy सिर्फ यही नहीं है कि लोग जो है elect कर ले रहे हैं, but it should value the liberty of individual. Human beings are rational beings and they can take their own decisions. इसीलिए democracy में human beings का participation बहुत ज़्यादा होना चाहिए. The participation of human beings should be ensured in democracy. राइट, ये चीज रेडिकल डेमोक्रेसी ने बोला. दैट इज अ गवर्नमेंट हैज टू रिस्पेक्ट द रैशनैलिटी ऑफ ह्यूमन बीइंग्स एंड इट शुड इंश्योर द पार्टिसिपेशन ऑफ पीपल. आई होप आपको यहां तक समझ में आया होगा. सो दिस वाज अ थिंग. और रेडिकल डेमोक्रेसी में बात करते हैं रेडिकल ह्यूमनिज्म का. जस्ट वन सेकेंड. या सो इट ऑल्सो टॉक अबाउट रेडिकल ह्यूमनिज्म, जो कि बात करने वाला था ह्यूमन रैशनैलिटी के बारे में, जिसके बारे में हमने बात किया. दिस वॉज द थिंग. हमने प्रोसीजर वर्सेस सब्सटेंटिव एस्पेक्ट के बारे में डेमोक्रेसी की बात किया. बेसिकली प्रोसीजरल डेमोक्रेसी वो होता है जिसमें सिर्फ प्रोसीजर्स के बारे में बात करते हैं. मतलब कि एक रेगुलर इंटरवल्स में इलेक्शन हो जानी चाहिए, लोग अपने जो लीडर्स उनको चुन लेना चाहिए. बट सब्सटेंटिव एस्पेक्ट ये बात करता है कि सिर्फ इलेक्शन करवाना ही इज नॉट अ पार्ट ऑफ डेमोक्रेसी. बट इलेक्शन के अलावा सिटीजन्स का पार्टिसिपेशन कैसे, आर द सिटीजन्स हु आर पार्टिसिपेटिंग दे आर इन्फॉर्म्ड नॉट. ऐसा तो नहीं है कि जो गवर्नमेंट है वो मीडिया को अपने कंट्रोल में रखती है, वो जो भी इन्फॉर्मेशन इमिनेट हो रहा है उसको अपने तरीके से फॉर्मुलेट करे, एंड दैट कैन डेफिनेटली शेप द माइंडसेट ऑफ द पीपल. तो क्या वो डेमोक्रेसी को अफेक्ट नहीं करेगा. एट द सेम टाइम ये भी देखा जाता है कि एक बार गवर्नमेंट इलेक्ट हो गई, बट द एक्शंस ऑफ द गवर्नमेंट आर दे इन लाइन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन प्रिंसिपल्स. क्या वो ऐसे हैं जो लोगों के इंटरेस्ट के बारे में बात करें, या फिर वो ऐसे हैं कि जो लोगों के हित को अंडरमाइन करते हैं, या फिर वो एक सिर्फ एक मेजोरिटी को बेनिफिट करते हैं. सो दैट इज द सब्सटेंशियल एस्पेक्ट. मतलब कि गवर्नमेंट चुने जाने के बाद भी लोगों का कुछ पार्टिसिपेशन होना चाहिए, एंड दैट कैन बी इंश्योर्ड थ्रू द सिविल सोसाइटी, जो कंसर्न सिटीजन होते हैं, द मीडिया एंड ऑल्सो जुडिशरी हैज एन इंपॉर्टेंट रोल टू प्ले टू इंटरप्रेट द कॉन्स्टिट्यूशन. आई होप आपको ये चीज समझ में आया होगा. दिस वॉज द कंसेप्ट विच वॉज गिवन बाय एम एन रॉय. दिस आइडिया ऑफ रेडिकल डेमोक्रेसी कैन बी यूज इन योर आंसर्स, राइट. दिस वॉज एक बहुत ही अच्छा आर्ग्यूमेंट और एक कोट है जिसको आप यूज कर सकते हैं इन योर मेन आंसर, जिसमें जो एम एन रॉय है टॉक्ड अबाउट द रेडिकल डेमोक्रेसी एंड द वैल्यू ऑफ ह्यूमनिज्म. सो इस कोट को आपको पढ़ना चाहिए. इट सेज द ब्रेन इज द मीन्स ऑफ प्रोडक्शन एंड प्रोड्यूसेज द मोस्ट रिवोल्यूशनरी कमोडिटी. रिवोल्यूशंस प्री सपोज आइकोनोक्लास्टिक आइडियाज, राइट. आइकोनोक्लास्टिक आइडियाज होते हैं जो कि चेंज लाते हैं. एन इंक्रीजिंग लार्ज नंबर ऑफ मेन एंड वुमेन कॉन्शियस ऑफ देयर creative power, motivated by an indomitable will to remake the world, moved by the adventure of ideas and fired with the ideal of free society, can create the condition under which democracy will be possible. मतलब ये क्या बात कर रहा है कि जो human beings हैं, जो citizens हैं हमारी society में, उनके अंदर creative power की consciousness होना चाहिए, and that can only happen when state is going to empower people through education, through better health, so that they can be conscious about their liberty. सिर्फ लिबर्टी देने से सब कुछ नहीं रहता, लोगों को अवेयरनेस भी होना चाहिए, राइट. एट द सेम टाइम दे शुड हैव अ विल टू पार्टिसिपेट इन द इलेक्शंस, राइट, टू हैव दिस विजन दैट वी वांट टू क्रिएट अ बेटर सोसाइटी, एंड थ्रू दैट वे वी कैन डेवलप अ स्ट्रॉन्ग डेमोक्रेसी. आई होप आपको ये चीज समझ में आया होगा, एंड दैट कैन डेफिनेटली यू बी यूज इन योर आंसर्स ऑफ एथिक्स एसे और जीएस पेपर 2, राइट.
द रेडिकल अप्रोच टू डेमोक्रेसी बोलता है कि जो लोग हैं सिर्फ इलेक्शन होने से सब कुछ होगा, बट पीपल शुड एंगेज इन पब्लिक मीटिंग, पब्लिक डिस्कोर्स, दे शुड डिबेट्स एंड डिस्कशन हैपन एट द लोकल लेवल, राइट। सिर्फ ऐसा नहीं कि कुछ कुछ एलीट लोग आके इलेक्शन में लड़ते हैं और वो थ्रू बाई यूजिंग मनी एंड मसल पावर, जो हमें इंडिया में काफी देखने को भी मिलता है, चुन लिए जाते हैं। बट सिटीजन शुड एंगेज इन हेल्दी कॉन्वर्जेशन, दे शुड टेक पार्टिसिपेशन इन द पॉलिटिकल प्रोसेस टू सेलेक्ट द कैंडिडेट्स विद मोस्ट मेरिट, right? This was a thing. That's why making informed choices is an important part in a radical democracy, right? At the same time, Ayman Roy took me up apni book mein ye bhi baat kiya tha that there should be a provision of right to recall and referendum. Right to recall ke baare mein kafi baat kiya jata hai. It's a concept which is there in news for a very long time. Jisme baat karta hai ki agar aapne kisi apne political representative ko chuna hai and the people are not happy with his work, right? If he's not working for the interest of the people, then that person can be recalled. उसको हटा देना पड़ेगा, उसका रीइलेक्शन होगा, देन वी कैन इलेक्ट सम अदर पर्सन। सो दिस इज आल्सो अ वायबल ऑप्शन व्हिच कैन बी फॉलोड इन डेमोक्रेसी, व्हिच कैन इंश्योर द अकाउंटेबिलिटी ऑफ द रिप्रेजेंटेटिव व्हिच इज अभिषेक इलेक्टेड, राइट। दिस वाज अ थिंग। इसके अलावा उन्होंने ये भी बात किया कि देयर शुड बी रेडिकल इकोनॉमिक्स, मतलब कैपिटलिस्ट के बाद हमने देखा कि जो प्रोडक्शन होने लगा वो सिर्फ प्रॉफिट मोटिव से होता था। इंडस्ट्रियलिस्ट प्रोड्यूस करते थे और जो सारा प्रॉफिट होता वो अपने अपने पास आती थी। एंड देयर वाज दिस देयर वाज दिस थिंग ऑफ प्रॉफिट, देयर वाज दिस इंसेंटिव ऑफ प्रॉफिट व्हिच वाज देयर इन टर्म्स ऑफ प्रोडक्शन। बट रेडिकल इकोनॉमिक्स मत कहे कि एक लार्जर सोशल गुड के लिए प्रोडक्शन होना चाहिए, राइट। जो प्रोडक्शन हो रहे इसमें ये बात नहीं कर रहा कि स्टेट को सब कुछ प्रोड्यूस करना, बट इवन द प्राइवेट प्लेयर्स हु आर प्रोड्यूसिंग दे शुड अंडरस्टैंड द नीड्स ऑफ द कंज्यूमर। सिर्फ ऐसा नहीं है कि हम ऐसी चीजें बना रहे हैं जो कि बेसिकली सिर्फ प्रॉफिट के मोटिव से। फॉर एग्जांपल अगर किसी समाज में सिर्फ प्रॉफिट मोटिव से चीजें डिक्टेट होंगी तो उस कंट्री में कुछ ऐसी चीजें, मान लीजिए ड्रग्स का प्रोडक्शन ज्यादा हो जाता है बिकॉज उसमें प्रॉफिट ज्यादा हो सकते हैं, या फिर आर्म्स का प्रोडक्शन ज्यादा होता है, बट दे कैन क्रिएट मिजरी इन द सोसाइटी, राइट। सो ये लोगों की शायद इतना नीड ना हो, समाज की नीड नहीं है ना पॉजिटिव थिंग, बट दिस कैन बी थिंग फॉर द प्रॉफिट दैट इज गोइंग टू लीड टू हार्म फॉर द सोसाइटी, राइट। दिस इज द थिंग। सो दिस वाई दिस कंसेप्ट इज इंपॉर्टेंट एंड you know why there is a need in the present. I'm leaving this to you. You can think about this, you can think about the problems which are there in the present world and how democracy, the radical aspect of democracy, can solve it. Aap khud hi soch payenge ki jo climate change is related problem hai, agar logo ka participation badh jaye, aapko pata hoga ki jo vulnerable section hai wo climate change se sabse zyada affected, agar unka participation badhe to kahin na kahin wo un leaders ko nahi chunenge jo ki in cheezon ko solve karne ke liye zyada acche steps le sakte. So that's why radical democracy has a very important role in the present world, and definitely you can think about many other problems, right? I hope aapko ye article samajh mein aaya hoga. This can be helpful for your UPSC mains answer writing. So with that, let's move forward and see the next news. And remember this quote. This quote is really beautiful, and you can use this this quote in your answers, right? All right, the third article which you can see in your screen is talking about a new concept which is there in the new circles. It is talking about the concept of ESG. What is this? This is a concept which are being recommended for the companies which are there which talked about the aspect of environment, society and governance. Matlab ek company ko in the present times, in the present neoliberal world, apna conduct is tarike se karna chahiye that it should engage in environment friendly activities. It should also think about the society, मतलब समाज की elevation के बारे में सोचिए, at the same time जो governance वो follow करते हैं, it should also be good governance, which is there in your syllabus, right? So this is the thing. इस चीज को recommend किया जाता है when we see the problem such as inequality, the accumulation of wealth by certain wealthy individuals in this capitalistic world. So baat kiya jata hai that companies can play an important role in the alleviation of the society, and also they can be contribute positive for the environment, right? So this was the thing which was highlighted in this article, and you can use this article in terms in your ethics paper or essay paper. So this was the thing. Basically, ये जो concept था ये UN की एक report जो 2005 में publish हुई थी उस समय पर evolve हुआ, and definitely it can be vital for tackling the future uncertainties which are there. For as I mentioned, the problems such as climate change, the problems of inequality, the problems of biodiversity conservation. So the companies, the corporates can play an important role in tackling those challenges, right?
द सेम टाइम आजकल के समय में ये भी देखा गया कुछ रिपोर्ट्स में दैट दोज कंपनीज विच आर फॉलोइंग दिस मेजर, फॉर एग्जाम्पल एप्पल इज वन सच कंपनी. आप एप्पल के अगर प्रोडक्ट्स को देखेंगे so they always try to use or to produce in an friendly manner. जो उनके boxes हैं, जो paper का use करते हैं, they use in a manner so that they can be they can pose a very minimal harm to the environment, right? So इस companies में ज़्यादा investment भी देखने को मिलता है. अगर कोई company environment friendly behaviors में engage करती है, so we had seen that you know they attract more investors, right? So this is the thing, this is the idea which was being mentioned in this article. Though there are certain challenges which are there. Right, there are certain challenges. For example, falsifying these environment friendly behavior. We have seen the concept of greenwashing. Many of the companies they does not engage in the environment friendly activities, but still they take the benefits of it. Right. So, इस तरीके की challenges हमें देखने को मिलते हैं. Right. At the same time, corporates are being motivated by the value of profit, and that leads to problems like inequality or the exploitation of in many of the countries, right? This thing certainly happen, and if we are able to imbibe this value, the value of environmental social governance, definitely things can change, they can move into the positive direction. So this is the idea which was mentioned in this article. You can use this idea in your ethics paper, because business ethics is an important part of your ethics syllabus. There it can be used, right? So let's move forward and see the next article which was there in the Indian Express. And this article shows a very concerning thing which has happened recently. Venezuela lost its last glacier, right? आपको पता होगा कि द ग्लेशियर्स आर एन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द और अ सोर्स फॉर द फ्रेश वाटर, राइट? आपको पता होगा कि हमारे वर्ल्ड में ऑलमोस्ट 90% जो वाटर है इट इज देयर इन ओशन एंड विच इज नॉट सूटेबल फॉर ड्रिंकिंग. बहुत कम सोर्सेज ऐसे जहाँ से हमें फ्रेश वाटर मिलता है, फॉर एग्जाम्पल ग्लेशियर्स, फॉर एग्जाम्पल रिवर्स और लेक्स और द ग्राउंड वाटर विच इज देयर. बट रिसेंटली हम देख रहे हैं बिकॉज ऑफ द क्लाइमेट चेंज इंड्यूस्ड ग्लोबल वार्मिंग वी आर सीइंग अ डिक्रीज इन द ग्लेशियर्स, राइट? और अभी कुछ समय पहले इन द लास्ट सेंचुरी वेनेजुएला में ऑलमोस्ट 5,000 ग्लेशियर देखने को मिलते थे, बट नाउ एक भी ग्लेशियर नहीं है. जो लास्ट ग्लेशियर था हम्बोल्ट ग्लेशियर, वो भी बेसिकली खत्म हो गया. सो दिस न्यूज कैन ऑल्सो बी आस्क्ड इन योर प्रीलिम्स एग्जामिनेशन विच इज वेरी नियर, विच ग्लेशियर हैज बीन विच कंट्री हैज लॉस्ट द लास्ट ग्लेशियर. सो दिस वेनेजुएला इज द कंट्रीज. एंड द सेम टाइम एक ट्रेंड के बारे में बात किया है कि अभी के समय में बहुत सारी कंट्रीज में ऐसा हो रहा है कि बिकॉज ऑफ द ग्लोबल वार्मिंग देर हैज बीन एन इंक्रीज इन द पेस ऑफ द मेल्टिंग ऑफ द ग्लेशियर, राइट? विच इज अ कंसर्निंग थिंग. इंडिया की ही अगर हम बात करें दैट सो हमारी जो बहुत इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं, जो गैंजेटिक रिवर्स हैं, गैंजेटिक प्लेन्स में जो आते हैं, सच एज गंगा, यमुना and also the Brahmaputra river, it comes from the glaciers which are there in Himalayan mountains, right? Or agar Himalayan mountains ke glaciers khatam ho jate, then it's going to create a huge misery for the people living in the galaxy, where it can impact our agriculture system, it can impact the daily lives of the people who are living there. So that's why it's important to recognize the severity of the climate change. Agar hum climate change ki problem ko ignore karte rahenge, and the response should happen globally. एक बहुत ज़्यादा ज़रूरत है ग्लोबल कॉपरेशन की, बिकॉज आपको पता है कि द क्लाइमेट चेंज प्रॉब्लम इज ट्रांसेंडेंटल इन नेचर. ये ऐसा नहीं है कि अगर एक कंट्री नहीं करेगी तो सिर्फ उसी को इफेक्ट करेगा, राइट? या फिर तुम बहुत अच्छे स्टेप्स ले रहे हो क्लाइमेट चेंज को सॉल्व करने के लिए तो ये आपको इफेक्ट नहीं करेगा. दिस प्रॉब्लम कैन इम्पैक्ट एनी कंट्री अराउंड द वर्ल्ड, राइट? सो इसका एक कॉपरेटेड वे में यू नो एक्शन लेना इज वेरी इंपॉर्टेंट, राइट? सो आई होप आपको ये चीज़ भी समझ में आया होगा. दिस idea can be used, this fact which has appeared can be used in the introduction of your answer or the starting of your essays, because you know this can sensitize the reader and can create your answer better. So this is the thing. I hope aapko aaj ka discussion helpful laga hoga, and if you liked it, you can definitely like the video. And with that, we have reached to the end of the discussion, and we'll meet tomorrow. Thank you so much.